ये लड़का अपने खेत का काम करके यहाँ पानी पीने आता है। तभी एक खतरनाक जानवर इसे पानी के अंदर खींचने की कोशिश करता है। ये लड़का किसी तरह बचकर भागता है और अपने दोस्तों को बुलाकर लाता है। इसमें से एक लड़का जैसे ही पानी में हाथ डालता है, ये जानवर इसे काट लेता है। फिर ये लोग रस्सी में खाने का सामान बांधकर पानी में डालते हैं और लास्ट में रस्सी में कुछ ऐसा फंसता है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। मगर उसे देखने से पहले बेटे मुझे इग्नोर मत करना। आज तुम्हारे घर खुशखबरी आने वाली है। बस तू फॉलो करके जय श्री राम लिखना और सिर्फ अपने पक्के 5 दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कर देना। जय श्री राम। और जब ये रस्सी बाहर निकालते हैं तो इसमें बहुत ही खतरनाक कंकाल निकलता है, जिसे देखकर ये सब वहाँ से भाग लेते हैं।